Hi everyone, hope you are fine over there. So today we are going to deal exercise 8.1 question number 6 class 10 mathematics chapter 8 trigonometry. So let's see 6 question over here. Angle A and angle B are acute angles such that cos A equals to cos A equals to cos B, then show that angle A equals to angle B. So we need to prove that angle A equals to angle B. So let's see, first we will draw a right angle triangle over here. So we have right angle triangle. So in right angle triangle we can see here angle A and angle B are acute angles, so we cannot put angle A and angle B in place of right angle, so we can put here B. So we can put here C. So angle C is a 90 degree and we can put angle A and angle B as a acute angle. So now in figure, so the value, if we find the value of angle A, so we need find out here cos A. So cos A equals to perpendicular upon hypotenuse. So according to angle A, opposite sides perpendicular, isn't it? And the opposite side of 90 degree we have here hypotenuse. The remaining side we can say base, and we know very well according to the trick Pandit Badri Prasad har har bole sona chandi tole equals to sona chandi. So sona chandi we will get second position, so chandi becomes cos. So cos A we have perpendicular base over hypotenuse. So in this figure opposite sides of angle A perpendicular and opposite side of 90 degree hypotenuse, the remaining side base. So base we have in figure AC and hypotenuse we have here AB, isn't it? Similarly in cos B we have, so cos B is an acute angle. So opposite sides of cos B, angle B we have perpendicular, isn't it? And hypotenuse can never be changed because the hypotenuse always opposite of right angle triangle. So angle C opposite side hypotenuse, and the remaining side we have here base, isn't it? So base we have in cos, base we have BC, and the hypotenuse here AB as well. So we have given here cos A equals to cos A equals to cos B. So we can put here cos A equals to cos B. It is given, isn't it? So we can put the value both the cos A and cos B. So the value of cos A we have AC over AB, and the value of cos B we have BC over AB. AB to AB cancel out, isn't it? So we will have here AC equals to BC. Now in triangle AC opposite angle, AC opposite angle we have B, and the BC opposite angle we have A. And we know in class 9 theorem, if the opposite sides are equal then angle must be equal. So we can write opposites angles of equal
sides are equal, isn't it? Clear है? Let's see one more time. Now see question number 7 over here. In question number 7, we have two parts and we have given here cot theta equals to 7 over 8. So we need to find out two parts here. So let's see, first we have in solution cot theta equals to 7 over 8. Isn't it? And we know very well पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले. सो लास्ट वन फ्रॉम द बैक वी हैव कोट, इजंट इट? सो वी कैन पुट ओवर हेयर बी ओवर पी इज वी हैव कोट, इजंट इट? सो नाउ we can take a coefficient constant of the in ratio, we know very well about that. So we can put here b equals to 7k and p equals to 8k, we can put according to condition, isn't it? So now we don't have here third side, so first we will do, what can we do now? First we will find the third side of this in triangle, because without third side we cannot solve the question over here. So let's see what should we do. First we draw at right angle triangle and we mention theta as a acute angle, isn't it? So now the perpendicular we have right angle triangle over here, so opposite side of right angle triangle hypotenuse we know very well, and the opposite side of theta we have perpendicular, and the remaining side we have base over here, isn't it? We can write base in simple way. So what we have now, we have base equals to 7k and the perpendicular we have 8k. Now we can easily apply the Pythagorean theorem for finding the value of we can say hypotenuse. So Pythagoras will equals to hypotenuse square perpendicular square plus base square. So now we can put the value 7k square plus 8k square. After squaring we will get 49k square and 64k square. After adding we will get 3 and 11 k square. At the last h equals to under root square 113 k. k to bahar aa jayega, why? Because the k in कंडीशन इन स्क्वायर. सो द हमारा जो वी हैव हाइपोटेनियस है 113 के गेट हो गया, इजंट इट? अब देखिए इसका फर्स्ट पार्ट करेंगे हम, ये तो हमारा डायग्राम में इसको पोज डाउन कर लो वीडियो को. देखिए फर्स्ट पार्ट के अकॉर्डिंग हमें दो वैल्यू की रिक्वायरमेंट पड़ेगी. फर्स्ट वैल्यू वी विल हैव हेयर साइन थीटा इक्वल्स टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस. फर्स्ट इज अ साइन वी नो वेरी वेल. पी की वैल्यू वी हैव हेयर 8k एंड द वैल्यू ऑफ हाइपोटेनियस अंडर रूट 113 के. के टू के कैंसिल आउट, सो 8 ओवर 113 हमारी किसकी वैल्यू आ गई, साइन की वैल्यू आ गई. नाउ नेक्स्ट वी हैव हेयर कोस, कोस थीटा वी हैव बेस ओवर हाइपोटेनियस. सो द वैल्यू ऑफ बेस वी हैव रूट 7k एंड द वैल्यू ऑफ हाइपोटेनियस वी हैव 113 के. के टू के कैंसिल आउट, वी हैव 7 ओवर अंडर रूट 113. सो वी हैव बोथ द वैल्यू, या डायरेक्टली आप इसमें रख सकते हो यहाँ पर, या फाइंड आउट कर सकते हो. अब देख लीजिए इसमें हम इसको सॉल्व करेंगे, तो मैं इसको डायग्राम को इरेज कर देता हूँ. इससे तो हमने वैल्यू फाइंड आउट कर ली. देखिए कैसे करेंगे हम इसको.
फर्स्ट पार्ट को कर रहे हैं, वैल्यू हमें गेट हो गई, डायरेक्टली भी वैल्यू इसमें पुट कर सकते हो। देखिए ये है हमारा फर्स्ट पार्ट, वी हैव वन प्लस साइन थीटा और वन माइनस साइन थीटा, और ओवर में है हमारा, ओवर में क्या है वैल्यू बताओ जल्दी से, ओवर में हमारी वन प्लस कोस थीटा और वन माइनस कोस थीटा। अब हम क्या करेंगे इसमें, व्हाट शुड वी डू नाउ, हम इसमें वैल्यू पुट कर देंगे जी। कौन सी वैल्यू पुट कर देंगे, हमने ना यहाँ पर वन प्लस कोस थीटा और वन माइनस कोस थीटा ले लिया, तो हमें ये हो गया जी वन का स्क्वायर माइनस साइन थीटा का स्क्वायर, ठीक है, और ये यहाँ हो गया वन माइनस वन का स्क्वायर कोस थीटा का स्क्वायर। अब ये क्या करा हमने, ये हमने देखिए ये किया, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बराबर होता है वन टाइम सम वन टाइम माइनस, ये फॉर्मूला हमने इसमें अप्लाई कर दिया, ठीक है, ये हमने अप्लाई कर दिया। अब इनकी वैल्यू रख दो, वन माइनस ये इसकी वैल्यू हमारी है साइन की एट के ओवर एट ओवर अंडर रूट वन वन थ्री होल स्क्वायर हो जाएगा, उसकी वैल्यू हो जाएगी वन माइनस सेवन ओवर वन अंडर रूट वन वन थ्री होल स्क्वायर हो गया, ठीक, ये हमें गेट हो गया वन माइनस सिक्सटी फोर ओवर वन वन थ्री, और ये हो गया वन माइनस फोर्टी नाइन ओवर वन वन थ्री, इजंट इट, यहाँ पर वन ले लिया यहाँ भी वन ले लिया। अब एलसीएम क्या है इसका, वन वन थ्री माइनस सिक्सटी फोर इसका एलसीएम, और अपोन में वन वन थ्री रखा यहाँ पर, ऐसे यहाँ पर कितना आ गया वन वन थ्री माइनस फोर्टी नाइन एलसीएम जब लिया और अपोन में आ गया वन वन थ्री, वन वन थ्री से वन वन थ्री कैंसिल, इजंट इट, अब ये क्या बच जाएगा हमारा बताइए क्या बचेगा, फोर्टी नाइन ओवर सिक्सटी फोर, यही हमारा रिक्वायर्ड आंसर गेट हो गया हमें, ठीक है, रिक्वायर्ड आंसर गेट हो गया। अब देखिए सेकंड पार्ट हमारा क्या है, सेकंड पार्ट हमारा क्या है, सेकंड पार्ट है हमारा कोट स्क्वायर थीटा, तो कोट की वैल्यू हम आपा है ही, कितनी है कोट की वैल्यू सेवन ओवर एट, सेवन ओवर एट का स्क्वायर कर दो तो सिक्स फोर्टी नाइन ओवर सिक्सटी फोर, दिस इज सेकंड आंसर, ये हमारा सेकंड आंसर आ गया, क्लियर है, बहुत इजी क्वेश्चन था। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर एट पर चलते हैं हम, इसमें क्या है हमें चेक करना कि दोनों साइड इक्वल हैं या नहीं है, लेट्स सी। नाउ लेट्स सी क्वेश्चन नंबर ओ एट ओवर हेयर थ्री कोट ए इक्वल्स टू फोर, चेक वेदर बोथ साइड ट्रू है या नहीं है, तो कोट है तो हमारा बेस ओवर परपेंडिकुलर हो गया, ठीक है, तो हमने बी की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग फोर के कोई कांस्टेंट ले लेते हैं हम, वी डिड ए लॉट ऑफ क्वेश्चन दिस टाइप, सो पी की वैल्यू थ्री के हो गई। नाउ पाइथागोरस से किसको फाइंड करेंगे हम, पाइथागोरस अप्लाई करके हम विदाउट डायग्राम करेंगे इसको, हम हाइपोटेनियस फाइंड करेंगे, तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर जो होता है ना परपेंडिकुलर और बेस के स्क्वायर के सम के इक्वल होता, पी की वैल्यू वी हैव हेयर थ्री के और बी की वैल्यू वी हैव हेयर फोर के, नाइन के स्क्वायर प्लस सिक्सटीन के स्क्वायर ये हो गया ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर, तो एच हो गया अंडर रूट स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो फाइव के वैल्यू आ गई हाइपोटेनियस, इजंट इट, फाइव के किसकी वैल्यू आ गई हाइपोटेनियस की वैल्यू आ गई। अब हमें थ्री थिंग चाहिए यहाँ पर, वी नीड टेन कोस, और अब हम यहाँ पर पंडित बद्री प्रसाद क्या है ट्रिक, कुछ याद आ रही ट्रिक नहीं, देखो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, बराबर में आता था क्या बताइए, क्या आता था बराबर में,
सोना चांदी तोले, ठीक। तो फर्स्ट कोस, सेकंड फर्स्ट साइन, सेकंड कोस और थर्ड वी कैन से टेन। ये मैं बता के आ चुका हूँ, तुम्हें 10 बार बता चुका अब तक। नाउ लेट्स सी, पहले 10 की वैल्यू निकाल लो। 10 ए बराबर क्या होगा, पी अपॉन बी। पी कितना है, पी वी हैव 3 के और बी वी हैव 4 के, सो 3 ओवर 4 आ गया, ठीक है। नाउ सेकंड वन वी हैव साइन है, साइन है वी कैन फाइंड हेयर। बताइए साइन की वैल्यू क्या है, अरे लो ये डायग्राम बना लो, प्रॉब्लम आ रही तो डायग्राम यहाँ ए रख दो, यहाँ बी रख दो, यहाँ सी रख दो, ठीक। इसमें परपेंडिकुलर ये होगा, ये हो गया 3 के, हाइपोटेनियस 5 के निकल कर आया और बेस वी हैव 4 के, ठीक है। अब साइन की वैल्यू बताओ, अब तो बता ही सकते हो, 3 के ओवर 5 के हो जाएगी, कैसे के कैंसिल आउट, ठीक। 3 ओवर 5 आ गई। कोसे की वैल्यू बेस अपॉन हाइपोटेनियस 4 अपॉन 5 आ गई, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। अब बताओ कोई प्रॉब्लम हो तो, है कोई प्रॉब्लम, वी गोट ऑल वैल्यू नाउ, सो इसकी LHS ले लो भाई, टेकिंग LHS टेक करो, और यहाँ डायरेक्टली RHS लेकर चलेंगे, टेकिंग RHS, ठीक है। सो नाउ वी हैव LHS हेयर, क्या है भाई LHS हमारी, LHS है 1-10 स्क्वायर है ओवर 1+10 स्क्वायर है, कुछ नहीं करना, वैल्यू पुट करनी है, करो वैल्यू पुट, इसको इधर लिया है इक्वल को, वैल्यू पुट करो, कितनी है 10 की वैल्यू, 3 ओवर 4 होल स्क्वायर ओवर 1+3/4 होल स्क्वायर, 1-9 ओवर 16 ओवर 1+9 ओवर 16, बताओ कोई प्रॉब्लम हो तो, है कोई प्रॉब्लम। नाउ नेक्स्ट चलिए फिर, कोई प्रॉब्लम नहीं है तो। देखिए यहाँ पर हमने LCM ले लिया, ठीक, 16 LCM आ गया, 16 यहाँ मल्टीपल हो जाएगी, 16 से 16 कैंसिल आउट, सो फाइनली वी गेट 7/25, इट्स और LHS। नाउ मूव टू RHS, RHS में क्या है हमारा, कोस स्क्वायर ए माइनस साइन स्क्वायर ए, वी कैन ईजली पुट द वैल्यू ओवर हेयर, वैल्यू पुट कीजिए, साइन की कोस की वैल्यू वी हैव हेयर 4/5 एंड द वैल्यू ऑफ साइन वी हैव 3/5, आफ्टर होल स्क्वायरिंग वी कैन गेट हेयर 16/25, इज इट इट, एंड द सेकेंड वन वी हैव 9/25, ठीक। नाउ 25 एज ए LCM, LCM क्या है, लाइक है, तो ऐसे माइनस कर दो 7/25, सो वी कैन से हैंस LHS इक्वल्स टू RHS। देखिए दोनों साइड इक्वल आ गई, LHS इक्वल्स टू RHS वी हैव हेयर, प्रूव्ड हो गया हमारा, मतलब दोनों साइड हमारी इक्वल है। सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 8। नाउ इन दिस वीडियो वी हैव डन 3 क्वेश्चन, नेक्स्ट वीडियो वी विल डू रिमेनिंग क्वेश्चन, होप यू गेट ईच एंड एवरी पॉइंट ओवर हेयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।